अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब? अल्लाह ताला से दुआ करती हूँ कि आप सब बिल्कुल खैरियत से हों। और मैंने कुछ चीज़ें निकाली हैं जो कि मैंने अभी अपनी हेल्पर को देनी है। तो एक चीज़ मुझे याद आ गई है, पहले मैं वो शेयर कर लूँ, फिर उसके बाद उस पर बात करती हूँ। बहुत सारे क्वेश्चंस मुझे आए थे और स्टिल आ रहे हैं कि जो टॉवल होता है वो वाइपर पे कैसे लगाते हैं। तो मैं आपको एक बात बताऊं कि सिंपल आप टॉवल को अगर बड़ा है तो दो पार्ट्स में जो है उसको दो टुकड़ों में काट लें। अगर छोटा है तो आप वैसे ही यूज़ कर सकते हैं। और आप इस तरह से देखें, आप इसको टॉवल को जो है वो वाइपर पे डाल देंगे और उसके बाद लगा लेंगे। और कुछ भी इतनी ख़ास इसमें ट्रिक नहीं है। इतने ज़्यादा मुझे कमेंट्स आ रहे थे तो मैंने सोचा कि चले मैं आज ये क्लियर कर दूं। और देखें आप, बिल्कुल ही सिंपल, बस इस पर वाइपर पे लगाया हुआ है और मेरी जो हेल्पर हैं वो लगा रही हैं। अच्छा जी, अब मैं आपसे ये चीज़ शेयर करूं कि मैंने कुछ चीज़ें जो हैं, इवन कि कुछ ऐसी चीज़ें भी हैं जो कि मैंने ली थी किसी को गिफ्ट देने के लिए लेकिन मैं नहीं दे सकी। तो बहुत सारी हमारे घर में, किचन में ऐसी चीज़ें होती हैं जो हमारे काम की नहीं होती हैं या हम यूज़ नहीं कर रहे होते हैं। तो बेहतर है कि आप वो आपके इर्द गिर्द, इंडिया पाकिस्तान में तो मुझे पता है काफ़ी ऐसे लोग मिल जाते हैं जिनकी हेल्प हो जाती है। तो कोशिश किया करें इस तरह से जो है आप चीज़ें निकाल के और उनको दे दिया करें। छोटी हो, कम हो, ज़्यादा हो, जितनी हो, लेकिन बेहतर होता है कि दे दिया करें। अच्छा, उसके बाद ये है जी मेरी केटल। इसके बारे में स्टिल बहुत सारे क्वेश्चंस आ रहे हैं कि इसको दिखा दें, बता दें, रिव्यू दे दें। तो मेरे ख़्याल में रिव्यू देने वाला तो इसमें कोई ऐसा नहीं है कि मैं इस पर स्पेशल वीडियो बनाऊं या कुछ ऐसा रिव्यू दूं। लेकिन ये बताऊं, मिनीसो से ली थी मैंने। और टी पॉट है, केटल है, ऑलमोस्ट 1 लीटर इसमें आती है चाय। 900 ml की है, मतलब 1 लीटर से थोड़ा सा कम है। और प्राइस मैं इसकी साइट पे मेंशन कर दूंगी, मुझे भूल गई है। मैं वीडियो पिछली कोई निकाल के देखती हूँ और उसमें से मैं आपको बता देती हूँ। तो अच्छी है, बहुत अच्छी है, मेरी तो बहुत अच्छी चल रही है। तो वो इंशाल्लाह मैं यहाँ पे नीचे दे दूँगी, आप देख लीजिएगा। और क्लीनिंग सारी मेरी हो चुकी है घर की। एक और बात ये कि जो मेरी हेल्पर है ना, वो डेली, मेरे घर में 3 वॉशरूम है तो डेली एक वॉशरूम जो है वो क्लीन करती हैं, वॉश करती हैं। तो यहाँ पे डिफरेंट एरियाज़ में डिफरेंट कामों के डिफरेंट रेट्स हैं और हेल्पर्स जो हैं वो घर के एरिया के हिसाब से लेती हैं। बहुत सारे क्वेश्चंस ये भी आए थे कि आप बता दें किस तरह से है, क्या है इस्लामाबाद में। तो मैं आपको फ़िक्स इसलिए नहीं बता सकती हूँ कि हर एरिया का, घर के एरिया का और हर काम का रेट जो है वो डिफरेंट लेती हैं। तो आज मैंने सोचा कि चलें सुबह सुबह मैं कुछ क्वेश्चंस के रिप्लाई कर दूँ, ताकि ये है कि कोई मुझसे खफा ना हो कि आप बताती नहीं हैं या क्यों नहीं बता रही हैं। कमेंट्स में कुछ बातें होती हैं ना, नहीं बता सकती हूँ, तो इसलिए फिर मैं वीडियो में आपसे शेयर कर लेती हूँ। और बस सारे काम कंप्लीट होने के बाद मैं अब अपना ब्रेकफास्ट बना रही हूँ, अपना नाश्ता बना रही हूँ। तो आज मैं बना रही हूँ सिंपल ब्राउन ब्रेड लिए और उसके साथ क्लासिक मायो केचप कबाब डाल के सैंडविच सा बना रही हूँ, तो ये मैं लूँगी। मुझे ना इस तरह जब कभी बनाऊँ ना, क्रिस्पी वाले बहुत अच्छे लगते हैं। जो टोस्ट आप क्रिस्पी करते हो ना, बहुत अच्छे लगते हैं मुझे। चाहे मैं उसको जिस तरह से भी लूँ, जिस तरह से भी खाऊँ, लेकिन बड़े अच्छे लगते हैं। और जब मैं जॉब करती थी तब भी मैं हमेशा इस तरह से बना कर ले जाती थी, कबाब डाल के, कभी अंडा डाल के, ऑमलेट डाल के, बड़ा अच्छा लगता था मुझे। मोस्टली मैं यही लेकर जाती थी। बाकी ये है कि वीडियोस जो पुरानी हैं, चैनल जो पुराना है ना, आप सब मुझसे ये भी पूछ रहे हैं कि अब उसका क्या किया जाए, क्या करें, अनसब्सक्राइब करें, क्या करें। जस्ट कुछ दिन रुक जाएं, मैं आपको इंशाअल्लाह ताला उसके बारे में बता दूंगी। फिर बेशक आपका जो दिल चाहे आप वो कर सकते हैं। और अब मैं जाने लगी हूँ अम्मी के घर, क्योंकि अम्मी ने मुझे कॉल की कि मुझे कुछ चीज़ें लेनी है, कुछ काम है, तो आप मेरे साथ चलो। तो बस अचानक ही उनकी कॉल आई, तो मैं बस जल्दी जल्दी से अपना बैग जो है वो रेडी कर रही हूँ, क्योंकि मेरे काम से रिलेटेड जितनी चीज़ें होती हैं वो मेरी इसी में होती हैं, तो मैं साथ ही लेकर जाती हूँ।
और सर्दियां आ गई हैं इस्लामाबाद में। यहाँ की सर्दियाँ ना मुझे बहुत अच्छी लगती हैं। हालांकि इस बार सर्दियाँ लेट आई हैं और अक्टूबर में यहाँ पे ना ठंड, अक्टूबर से भी पहले सितंबर में ही रातें ठंडी हो जाती थी और उसके बाद अक्टूबर में सही ठंड होती थी। तो इस बार ठंड बिल्कुल ही अचानक आई है, जो बारिशें हुई हैं और सही वाली ठंड आ गई है। और यहाँ पे जो मुझे हालात लग रहे हैं तो अब लगता है हीटर ही निकाल लें, इतनी ठंड हो गई है। सुबह को रात को तो काफ़ी ठंड हो जाती है। तो अभी भी आप देखें कि बारिश जो है वो कुछ समझ नहीं आती है, कभी चांद निकल आता है, कभी थोड़ा सा सूरज निकल आता है और फिर बारिश स्टार्ट हो जाती है। लेकिन यह है कि अल्हम्दुलिल्लाह सर्दियाँ आ गई हैं, मुझे बहुत अच्छी लगती हैं इस्लामाबाद की सर्दियाँ। लाहौर में ना फॉग और स्मॉग की वजह से मेरा बहुत ज़्यादा सांस लेने में ब्रीदिंग इशू होता था। 2 साल मैंने वहाँ पे बस ऐसे गुजारे हैं कि हर वक्त मुझे ये प्रॉब्लम लगा रहता था। तो अल्हम्दुलिल्लाह मुझे इस्लामाबाद की सर्दियाँ बहुत अच्छी लगती हैं। आप मेरे साथ रहिएगा, मैं शेयर करूँगी आपसे और आप भी इंजॉय करेंगे इंशाअल्लाह ताला। अच्छा जी, हम लोगों के कुछ काम थे वो हमने कंप्लीट किए हैं। उसके बाद हम लोग आए हैं थोड़ी सी ग्रॉसरी करने। मैंने वैसे इतनी ज़्यादा नहीं लेनी थी, आपको पता है मैं इसी तरह से ही जो है ना वो ले लेती हूँ, वीकली ले लेती हूँ या जो चीज़ ख़त्म होती है इस तरह ही लेती हूँ। तो मुझे कुछ चीज़ें चाहिए थी, कबाब मैंने बनाने थे और हाँ मैंने चिकन लिया, दही ख़त्म था वो ले लिया, उसके साथ फ्रूट लिया, वेजिटेबल्स ली। और आज मैं ले रही हूँ अपनी फेवरेट पकौड़ियाँ। आपको पता है बहुत बहुत ज़्यादा मैंने आपके साथ ये शेयर की है। इवन कि मैं पिछले दिनों में नहीं बना रही थी तो सब मुझसे पूछ रहे थे आप क्यों नहीं बनाती हैं आजकल। और ये मैं फ़्रेश ले रही हूँ क्योंकि फ़्रेश बड़ी अच्छी लगती हैं और टेस्ट बड़ा अच्छा होता है। अच्छा, ये वाली जो होती है ना, जो बूंदी होती है, फुल्की होती है और एक पकौड़ियाँ होती हैं, तो मैं मोस्टली पकौड़ियाँ लेती हूँ, मुझे वो अच्छी लगती हैं जो लंबी लंबी सी होती हैं। अच्छा, और एक और बात मैंने आपसे पूछनी थी, मैंने विनेगर लेना था, मैं इसमें कुछ बनाऊंगी, आपके साथ शेयर करूंगी 1-2 दिन में। इतने ज़्यादा विनेगर होते हैं, आप मुझे बताइएगा कौन सा अच्छा है, आप कौन सा यूज़ करते हैं। मैं जब भी जाती हूँ ना मैं इसमें थोड़ा सा कंफ्यूज हो जाती हूँ। हालांकि शंग्रीला का भी अच्छा है, नेशनल का भी अच्छा है, लेकिन बहुत ज़्यादा वैरायटी होती है इसमें और प्राइजेस का तो खैर इतना डिफ़र नहीं होता, इतनी डिफरेंस नहीं होता, लेकिन फिर भी ना समझ नहीं आती है कि इनमें डिफरेंस क्या होता है कंपनीज़ के अलावा। तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि हो सकता है मेरी नॉलेज में भी इजाफ़ा हो जाए, मुझे भी कुछ पता चल जाए। और मैं साथ निम्को ले रही हूँ क्योंकि ना निम्को वगैरह घर में ख़त्म हुई थी, एक ही बस रह गई हैं, बाकी सारी ख़त्म हो गई थी। तो मोस्टली तो मैं तहज़ीब से ही लेती हूँ, मुझे उसकी अच्छी लगती हैं, लेकिन आज मैंने सोचा चलो इनकी ट्राई करती हूँ। और ये देखें जी, चाय वाला बिस्कुट ये भी मैंने ले लिया, बड़ा मुझे अट्रैक्टिव लगा, मैंने कहा टेस्ट करना तो बनता है इसको। और बस अभी हम घर आ गए हैं, शाम की चाय पीऊँगी मैं, भूख लग रही है, सुबह के को स्लाइस लिए थे मैंने और पूरा दिन गुजर गया है। तो ये भाई लेकर आया था तो चाय के साथ अभी ये गर्म कर रही हूँ मैं। शाम की चाय मैं लूँगी, थोड़ा सा दिमाग नॉर्मल करूँगी शाम की। और सुबह की चाय अगर मैं ना लूँ ना तो मेंटली मैं बिल्कुल ही बस मेरी हालत ख़राब हो जाती है। शायद आदत बहुत ज़्यादा हो गई है। 2 टाइम तो मैं मतलब लेती हूँ, कभी बीच में एक आध बार और भी ले लेती हूँ, लेकिन 2 टाइम लेती हूँ। और चाय वगैरह पीने के बाद अब मैं यहाँ पे अपनी एडिटिंग कर रही हूँ क्योंकि व्लॉग मैंने एडिट नहीं किया था, तो मैं व्लॉग एडिट कर रही हूँ। और इसीलिए आपको मैं बता रही थी कि ये चीज़ें मेरे साथ साथ जो हैं वो चलती रहती हैं। तो जहाँ भी जाऊँ जो भी कर रही हूँ ये सब कुछ चलता रहता है। और आज मेरे हस्बैंड काफ़ी लेट आए और काफ़ी लेट आए हैं। टाइम मैं वैसे दिखाने की कोशिश कर रही हूँ लेकिन उसने फोकस नहीं किया। तो ये जो है ना, एक तो वो लेकर आए गरम गरम पकोड़े, क्योंकि बारिश फिर स्टार्ट हो गई तो वो पकोड़े लेकर आए। और उसके साथ मैंने आपसे पहले भी शेयर किया था, मेरे हस्बैंड को जो है वहाँ पे रिफ़्रेशमेंट बॉक्स मिलता है डेली, तो कभी कभी वो मेरे लिए ले आते हैं। तो आज वो लेकर आए और वो जो प्लास्टिक के शॉपर्स वगैरह वो तो बंद हो गए हैं और ये वाले जो होते हैं ये अक्सर जो है वो जो प्रोवाइड करते हैं जिनमें वो फट जाते हैं, वो फिर मेरे लिए पूरा पैक लेकर आए। जो बेचारा पैकेट जो था ना, तो वो आधा फट गया, आधा हाथ में रह गया, उसकी हालत ख़राब हो गई। तो बारिश में जो है वो इसी तरह हो गया। और कुछ ये वाले जो हैं वो शॉपर्स तो बंद हैं यहाँ पे, तो ये वाले वो जो प्रोवाइड करते हैं यादें इसी तरह से हाथों में ही फट जाते हैं। तो पकोड़े बड़े मज़े के थे, गरम गरम बारिश में, सर्दी में किसको पकोड़े अच्छे नहीं लगते हैं, तो बड़े मज़े के लग रहे थे। थोड़े बहुत हमने ये गरम गरम खाए और उसके बाद मैं काम कर रही थी। मुझे पता नहीं था, मैं कमरे में जब अपने काम में बिज़ी बैठती हूँ तो बस फिर मेरा मेरा मेन फोकस वहीं पे होता है।
मैं वेट कर रही थी कि चलो घर चले जाएंगे, लेकिन अम्मी ने खाना बना लिया। खाना माशाल्लाह अम्मी का, आपको पता है पुलाव हमें बहुत अच्छा लगता है। सिंपल ही होता है, जैसे मैं बनाती हूँ वैसे ही वही बनाती है, लेकिन हर एक के हाथ में अपना टेस्ट होता है। तो अम्मी के हाथ में टेस्ट माशाल्लाह बहुत अच्छा, पुलाव बड़ा अच्छा, उनका टेस्ट बड़ा अच्छा लगता है। और ये हम सबका फेवरेट है जो वो बनाती हैं, सब शौक़ से खाते हैं। इसीलिए आपने देखा होगा कि वो बनाती भी ज़्यादा हैं। जब हम लोग जाते हैं तो पुलाव मस्ट बनता है। और बस अभी हम खाना खाते हैं और इसके बाद फिर जो है हम घर जाएंगे। आज का दिन अल्हम्दुलिल्लाह अच्छा गुजर गया। व्लॉग का मैं एंड करती हूँ और आपसे मैं इजाज़त चाहती हूँ। और एक और बात, व्लॉग अच्छा लगता है तो लाइक कर दिया करें, मेरा दिल खुश हो जाता है। कोशिश करती हूँ आजकल भी, कोशिश पूरी होती है कि व्लॉग बनाऊँ, छोटा हो बड़ा हो जितना भी हो आपसे शेयर करूँ। बातें करना आपसे बहुत अच्छा लगता है, आपका प्यार दुआएं मिलती हैं तो बहुत अच्छा लगता है। चलें जी, हम अपने घर चलते हैं। और मौसम अच्छा हो तो मूड भी अच्छा हो जाता है। आप सब मुझे बताइएगा कमेंट करके कि किसको सर्दियाँ अच्छी लगती हैं, किसको नहीं अच्छी लगती हैं। मेरे ख़्याल में तो बाहर का मौसम अच्छा हो तो अंदर का मौसम भी अच्छा हो जाता है। तो चलें जी, कल इंशाल्लाह ताला मुलाकात होती है। व्लॉग को लाइक करके जाइएगा ज़रूर। इंशाल्लाह ताला कल मिलते हैं। अल्लाह हाफ़िज़।